इस राज्य की राजधानी क्या है? तस्वीर दिखाई जाए। What is the capital of this state? कहीं लखनऊ होगा तो लॉक कर दीजिएगा। Minister of which country? कहीं पर जहाँ पर भी न्यूजीलैंड होगा ना उसको लॉक कर दीजिएगा। 1,40,000 पॉइंट्स। 11वां प्रश्न ये रहा आपके सामने। इनमें से किस देश की मुद्रा का नाम एक पक्षी के नाम पर है? वहाँ पर भी खुद से लोग उसको लॉक कर दीजिएगा जरा। रिश्तेदार तुम्हारे पापा और तू मेरी बावन का साले।